वेलकम है जी आप सभी का मेरे इस वीडियो में। दोस्तों आज हमारे गैरेज पे आई है स्विफ्ट डिजायर और मॉडल है 2021 की। तो कस्टमर बोल रहे थे कि गाड़ी जब भी खड्डे वगैरह में जा रही है तो झटके से ऊपर की तरफ फेंक रही है। तो हम इसका सस्पेंशन चेक करने वाले हैं कि क्या क्या इसमें गड़बड़ी है। अब बाकी इसका शॉकर भी देखेंगे कि शॉकर का इसका क्या कंडीशन है। तो अभी हमने इसका शॉकर वगैरह सारा निकाला हुआ है। ये पूरा स्प्रिंग सारा निकला हुआ है इसका। ये थोड़ा इसको पास से दिखाइए। ये नीचे देखिए, ये नीचे जा रहा है, ये नीचे से ऊपर आ ही ना रहा है। इसका मतलब कि ये खराब है, तो इसको भी हम लोग चेंज करेंगे। और ये भी देखिए, ये इसको दाब रहा हूँ मैं। अब बाकी इसका ये पुराना वाला लिंक रॉड, तो इसका सिंपल सा तरीका है चेक करने का। ये लूज पड़ा है तो ये ख़राब है, और बाकी ये भी इसका लूज पड़ा है। तो ये दोनों ही लिंक रॉड हम चेंज करेंगे, और ये दोनों शॉकर भी, क्योंकि ये दोनों ही शॉकर ख़राब हो चुके हैं। तो चलिए इसको हम चेंज करते हैं। और बाकी ये शॉकर के ऊपर का बेयरिंग है, तो ये बिल्कुल जाम चल रहा है। ये बिल्कुल ही जाम चल रहा है, देख रहे हैं ये बिल्कुल फ्री चलता है। तो ये दोनों ही बेयरिंग हम लोगों ने चेंज किया है। और ये इसका रबड़ है, तो ये भी कटा पड़ा है पूरा। तो ये दोनों ही रबड़ हम लोगों ने चेंज किया है। और ये इसका बूट है, तो ये दोनों बूट भी हम लोग नया डाले हैं। अब बाकी स्प्रिंग वगैरह सारा ही चीज़ इसका सही था, तो हम लोगों ने उसको ही सफाई करके और उसको ही लगाया। और बाकी सब तो ठीक है। चलते हैं पीछे वाला शॉकर खोलते हैं, उसकी क्या कंडीशन है। पीछे वाला शॉकर खोले हैं, इसकी क्या कंडीशन है देखते हैं। देख रहे हैं ऊपर से नहीं फेंक रहा है, ये ऊपर की तरफ फेंक नहीं रहा है। ये बिल्कुल खराब हो चुका है। ये इसका दूसरा वाला का भी सेम कंडीशन यही है, ये भी खराब हो गया, ऊपर की तरफ नहीं फेंक रहा है। और ये ऐसे दाबने पर अगर ऊपर फेंकता तो ये बढ़िया रहता है। तो दोनों ही खराब है। हम लोग नया शॉकर जो लाए थे वो लगा रहे हैं इम्तियाज भाई। और ये ऊपर से टाइट कर रहे हैं, नीचे पूरा लगा पड़ा है। नया शॉकर देख रहे हैं वो मुनरो का। और इधर भी शॉकर, ये दोनों लगाए हैं। तो देख सकते हैं हमने जो भी इसका शॉकर डाले हैं वो किस कंपनी का डाले हैं। जो मेन शॉकर जो फ्रंट वाला है वो मुनरो कंपनी का डाले हैं। और इसका प्राइस है, इधर थोड़ा नज़दीक से दिखाइए, ये 1925 रुपये का है, जो कि बिल्कुल ओरिजिनल और बढ़िया है। और दोनों ही शॉकर हमने एक ही कंपनी का मुनरो का डाले हैं। और ये पीछे का शॉकर है, पीछे का भी शॉकर मुनरो का ही है। ये देख सकते हैं, इसका लिखा हुआ भी है मुनरो। और इसका प्राइस 1779 रुपये, इसमें डिस्काउंट भी मिलता है। और बाकी ये बढ़िया कंपनी है, इसलिए हम लोगों ने इसी को ही डाला। और इसका लिंक रॉड भी ख़राब था आगे का दोनों, तो लिंक रॉड भी हम लोगों ने चेंज किया। वो दोनों बेड हो गए थे, ख़राब हो गए थे। तो ये राने कंपनी का डाले हैं, जो कि बिल्कुल ही ओरिजिनल है, बढ़िया कंपनी है, बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा दिन तक चलता है, काफ़ी टिका हुआ है। और इसका प्राइस 990 रुपया है। तो आप लोगों ने देखा कैसे कि ये सारा इसका सस्पेंशन का हम लोगों ने देखा क्या क्या ख़राब था, और गाड़ी किस वजह से झटके मार रही थी। जब भी कोई खड्डा वगैरह में जा रही थी तो गाड़ी ऊपर की तरफ मार रही थी उछाल। तो अगर आप भी अपने गाड़ियों का ऐसे ही काम कराना चाहते हैं, 4 व्हीलर की गाड़ी हो, किसी भी कंपनी का गाड़ी हो, टाटा हो, महिंद्रा हो, हुंडई हो, टोयोटा हो, किसी भी कंपनी की गाड़ी हो, आपको काम करवाना है तो एक बार आप जनता गैरेज पे आ सकते हैं। जिनके मालिक हैं अफजल आलम जी, और उनका ये कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपको आना हो तो फ़ोन करके आप आ सकते हैं। तो 88 87 85 748 ये उनका कॉन्टैक्ट नंबर है। अब बाकी आपको वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट के जरिए आप बता सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।